नमस्ते दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं आज सुबह की शुरुआत मूली का पराठा से कर रही हूँ। ठंड का मौसम है, किसे पसंद नहीं मूली गोभी और आलू और मेथी का पराठा। तो मुझे तो बहुत पसंद है ये 3-4 चीज़ों का पराठा, तो मैं बनाते रहती हूँ। और मेरे घर में सब एक तरह के पराठे नहीं खाते हैं, इसलिए मुझे थोड़ा थोड़ा अलग अलग जब भी तीनों टाइम का खाना ऐसे ही बनाना पड़ता है, इसलिए मेरा बहुत सारा टाइम ऐसे खाना में ही लग जाता है। तो मैं बना रही हूँ अभी गोभी और आलू का भी पराठा, क्योंकि मेरी बेटी खाएगी। तो ये मूली में मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ, इसको अच्छे से मसल के निचोड़ देती हूँ, क्योंकि इसमें ज़्यादा पानी होने से अच्छे से नहीं बन पाता है। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से दम लगा के निचोड़ा है, क्योंकि बहुत सारा मूली में तो सबसे ज़्यादा पानी निकलता है। उसके बाद मैं एक प्याज को छोटे छोटे टुकड़े में काट लेती हूँ। तो उसके बाद इसमें धनिया पत्ता वगैरह, जीरा पाउडर, चिल्ली पाउडर डाल के इसको अच्छे से मैश कर लूँगी। मेरा जीरा भी ख़त्म हो चुका है, उसको भी मुझे पीसना है। तो उसको और एक बार सुखाना था, तो आज मैं भूल गई, तो कल सुखा के इसको पीस के डाल दूँगी। और मैं यहाँ जल्दी जल्दी मूली का पराठा बनाने के बाद उसके बाद मैं आलू का बनाऊँगी। और ये मेरा रात का खाना था, ये खाई थी, मैं खा ली, और कोई नहीं खाता है, ये भी मैं अकेले अपने लिए बनाती हूँ। तो उसके बाद मैं मूली ढेर सारा लेके बैठ गई हूँ। तो मैं अब अचार डालने वाली हूँ मूली का। और दोस्तों, जहाँ मैं होती हूँ वहीं कांसा होता है। तो देखिए कितने अच्छे से बैठा हुआ है धूप सेकने के लिए। और उसके बाद आ गई हूँ मैं फूलों में पानी देने के लिए। और मेरा आज फ़ोन पूरा ही ख़राब हो चुका है। इस सब ठीक है, लेकिन वॉइस ओवर कर रही हूँ, साउंड ही नहीं है। कॉल वगैरह तो अच्छे से आ रहे हैं, लेकिन वॉइस ओवर में साउंड ही नहीं है। पता नहीं पावर डायरेक्टर में कहाँ से क्या हो गया, पता ही नहीं है। और फिर से नेपाल में प्लेन क्रैश हो गया है। ये तो 6-6 महीने में सुनने को मिलता ही रहता है। तो इस बार तो और भी ज़्यादा बुरा लगा। बहुत 2-3 बच्चे भी थे, बुजुर्ग भी थे, और जो पायलट थी उनका हस्बैंड भी ऐसे ही प्लेन हादसे में ही गुजरे हुए थे। तो भी उनका लास्ट ट्रेनिंग था, तो भी इस लास्ट उड़ान था। तो अच्छे से लैंड करती तो उनको भी मेन पायलट घोषित किया जाता। अगर जिंदा रहती तो उनका भी किस्मत देखिए। तो नेपाल का प्लेन में तो चढ़ना ही अपशगुन से कम नहीं है। तो मैं तो कभी ज़िंदगी में कभी जाऊंगी भी नहीं प्लेन से। तो आप लोग भी थोड़ा ध्यान से जाइए, क्योंकि सुनने में आया है वो लोग विदेश से जो लोग स्क्रैप में फेंके हुए प्लेन लाके ये लोग ठीक ठाक करके उड़ाते हैं। तो इतना भी नहीं करना चाहिए। गरीब देश है तो क्या हुआ, थोड़ा कर्जा तो मिलता ही है उन लोगों को बड़े बड़े कंट्री से। तो अच्छे से करना चाहिए। और देखिए कितने सारे इंसान ऐसे ही चले गए। एक भाई तो फेसबुक में लाइव आते आते ही वो चला गया। फेसबुक का लाइव अपने आप सेव हो गया होगा, शायद उसमें सेव हो जाता है। तो देखिए उसका लाइव इतना वायरल हो रहा है। और क्या कह सकते हैं दोस्तों। तो देखिए मैं सारे फूलों में इसी से पानी दे रही हूँ, क्योंकि पाइप से देने से बहुत इधर उधर चला जाता था मिट्टी। तो मैं बाल्टी से ही दे रही हूँ, मग से। तो देखिए बहुत कलर वगैरह फेड हो जाते हैं, और इसका जितना भी कूड़ा है, जितना भी खाद है, सब बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों, आज का वीडियो मैं इतना ही बना पाई, क्योंकि मैं सेटिंग ठीक करते करते बहुत लेट हो
चुका था। बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्ते।